आप इन्हें जिंदा कर सकते हैं। आपने उस पुलिस ऑफिसर को जिंदा किया था। कुछ चीजें हैं जो मैं नहीं कर सकता जेकब। लेकिन आपके पास पावर है। I'm sorry। प्लीज प्लीज। जेकब, असल में कुछ भी मरता नहीं, दुनिया कुछ भी बेकार नहीं जाने देती, हर चीज बस रूप बदल लेती है। मुझसे बात मत करो।